क्या आप ढूंढ रहे हो बेस्ट गेमिंग पीसी कैबिनेट अंडर 5000 रुपीज़? तो आपके लिए बेस्ट कैबिनेट रहेगा एंटेक AX90। इस कैबिनेट में आपको 4 ARG फैन इंस्टॉल मिलते हैं एंड फ्रंट पर पूरा मेश दिया गया है एयर सक इन करने के लिए। देयरफॉर इसकी जो एयर फ्लो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। इसमें आप 2 HDD और 2 SSD तक लगा सकते हो। बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की तो इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। वही इसका सबसे यूनिक फीचर है इसमें आने वाला रेडिएटर सपोर्ट। इसमें आपको फ्रंट पर 360mm तक का और टॉप पे 280mm तक का रेडिएटर सपोर्ट के साथ साइड में भी मैक्स 240mm के रेडिएटर का माउंटिंग ऑप्शन दिया जाता है। एंड ये फीचर और कोई भी कैबिनेट इस प्राइस पॉइंट पर आपको ऑफर नहीं करता है, इसलिए ये कैबिनेट बेस्ट है अंडर 5000 रुपीज़। इसी करंट प्राइस चल रही है 5000 रुपीज़ अमेजोन पर।